रेलवे स्टेशन पर एक ट्रेन कई दिनों से खड़ी थी। एक प्यारी सी बिल्ली आई और उसने ट्रेन के अंदर आराम करने की जगह ढूंढ ली। कुछ समय बाद उसने वहां अपने बच्चों को जन्म दिया। बिल्ली बहुत खुश थी। एक दिन वह खाना लाने चली गई, तभी ट्रेन चल पड़ी और दूर निकल गई। जब बिल्ली लौटी तो देखा कि ट्रेन नहीं थी। वह अपने बच्चों को ढूंढती रही, लेकिन कोई पता नहीं चला। वह बहुत दुखी होकर एक बेंच पर बैठ गई। कुछ समय बाद वही ट्रेन स्टेशन पर वापस आई। बिल्ली बहुत खुश हुई और अपने बच्चों के पास गई और उन्हें गले लगा लिया। इस बिल्ली के लिए एक लाइक तो बनता ही है।